Hello children, welcome to your maths video class. Children, you know that we are doing unit 4 of your maths textbook, which is multiplication. Children, so far we have done many exercises of this unit. We have completed multiplication of 2-digit number by single digit. We have done multiplication of 3-digit number by single digit. Then we have also completed multiplication by 0, then tables from 6 to 10 also we have completed. Then we have also completed multiplication table from 2 to 10 in a complete table. Then multiplication as repeated addition on number grid, multiplication as repeated addition by grouping, then multiplication on number line. All these exercises we have completed. Now in today's video we will be doing multiplication stories. Okay, so let me write the topic: MULTI, MULTIPATION, multiplication stories. Okay, now as I have told you that though it is not given in your book or in a textbook how to write small statements, but you have to practice how you can write small statements, because whenever we do questions which are related to stories, like addition stories, subtraction stories, multiplication stories, in such statement questions, small statements, you should know how to write. You should practice how to write small statements, because whenever you go to higher class, this will be, writing statement will be important part of statement questions. So you must know how to write statements. So you have to start with simple and short statement. Aap chote chote simple statements likhiye. प्रैक्टिस कीजिए सो दैट यू गेट इन टू द प्रैक्टिस ऑफ राइटिंग स्मॉल स्टेटमेंट्स. पहले इसको हम देख लेते हैं. पहला क्वेश्चन है, श्रुति हैज 4 बास्केट्स. ये 1 है. श्रुति हैज 4 बास्केट्स. शी पुट्स 7 eggs in each basket. How many eggs does she have? How many eggs does she have? Question is, Shruti has 4 baskets. She puts 7 eggs in each basket. How many baskets are there? 4 baskets. And she puts 7 eggs in each basket. Okay? मैं आपको draw करके बताती हूँ. ये एक basket है. 2, 3 and 4. Shruti has 4 baskets and she puts 7 eggs इन ईच बास्केट. हर बास्केट में वो 7 एग्स रखती है. तो हाउ मेनी एग्स डज शी हैव, तो उसके पास कितने सारे कितने एग्स हैं. हाउ मेनी एग्स डज शी हैज नाउ, तो क्या करना होगा. 7 है, रिपीट हो रहा है 7. कितनी बार, कितनी बार 7 रिपीट हो रहा है? 4 टाइम्स 7. इट मीन्स 7 इज रिपीटेड 4 टाइम्स, 4 7s. ओके, so now you have understood that 7 is repeated and it is repeated 4 times. So we have to write first statement.
नंबर ऑफ बास्केट्स. सॉल्यूशन में हम लिखेंगे नंबर, या श्रुति हैज, ये ऐसे लिख सकते हैं, नंबर ऑफ बास्केट्स. नंबर ऑफ बास्केट्स श्रुति हैज लिखने का जरूरत नहीं, सिर्फ नंबर ऑफ बास्केट्स लिखने से भी चलेगा. नंबर ऑफ बास्केट्स कितने हैं? फोर. नंबर ऑफ एग्स इन ईच बास्केट, नंबर ऑफ एग्स इन ईच बास्केट, मतलब हर एक बास्केट में कितने एग हैं? सेवन एग्स हैं. ठीक है, चार बास्केट है, फोर बास्केट्स हैं और हर बास्केट में सेवन सेवन एग्स हैं, मतलब सेवन जो है वो कितनी बार है? फोर बार है. ठीक है, तो हाउ मेनी एग्स डज शी हैव नाउ? नंबर ऑफ, टोटल नंबर ऑफ फोर टाइम्स सेवन, फोर सेवन्स है ना, फोर बार सेवन है ना, सेवन एक बास्केट में, फिर दूसरे में, फिर तीसरे में, फिर चौथे में. तो फर्स्ट बास्केट में सेवन, सेकंड में भी सेवन, थर्ड में भी सेवन एंड फोर्थ में भी सेवन. फोर टाइम्स सेवन, फोर टाइम्स सेवन. ओके, फोर सेवन्स आर, फोर सेवन्स आर ट्वेंटी एट, मतलब फोर टाइम्स सेवन है तो आप लिखेंगे 28, तो आंसर होगा 28 एग्स. ओके, फोर टाइम्स सेवन मतलब फोर सेवन जा 28, फोर का टेबल आपको आना चाहिए या सेवन का टेबल, दोनों में से कोई भी टेबल अगर आपको आएगा तो आप इसे कर सकते हैं. फोर सेवन जा 28, इट मीन्स श्रुति हैज 28 एग्स ऑल टूगेदर. श्रुति के पास टोटल कितने एग्स है? 28. ठीक है, क्योंकि फोर बास्केट्स हैं और हर बास्केट्स में सेवन एग्स हैं, मतलब फोर टाइम्स सेवन, तो फोर टाइम्स सेवन इज 28. श्रुति हैज 28 बास्केट. सो दिस वॉज द फर्स्ट क्वेश्चन एंड दिस इज हाउ यू हैव टू राइट द स्टेटमेंट्स. आपको स्टेटमेंट्स इस तरह से लिखना है, श्रुति हैज इक्वल टू फोर बास्केट, एग्स इन ईच बास्केट सेवन, ऐसे भी लिख सकते हैं. ठीक है, लेकिन नंबर ऑफ लगा के लिखेंगे तो और बेटर रहेगा, क्योंकि आपने इससे पहले दूसरे ढंग से लिखा था, अब थोड़ा थोड़ा इम्प्रूव करना है ना, तो अब नंबर ऑफ से स्टार्ट कर रहे हैं. ठीक, लेट्स डू द सेकेंड क्वेश्चन. सेकेंड क्वेश्चन क्या है? देयर आर फाइव फ्लावर्स, फूल कितने हैं? फाइव. ईच फ्लावर हैज सेवन पेटल्स, हर फ्लावर के सेवन पेटल्स हैं, मतलब आप जैसे समझ लीजिए फ्लावर्स कितने हैं? मतलब सेवन फ्लावर्स हैं, हर फ्लावर के, सॉरी फाइव फ्लावर्स हैं, हाउ मेनी फ्लावर्स आर देयर? फाइव फ्लावर्स आर देयर एंड ईच फ्लावर हैज सेवन पेटल्स, पंखुड़ी जो होती है फ्लावर के, जो पेटल्स होते हैं, हर फ्लावर के सेवन पेटल्स हैं. देखिए, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन. ठीक है, ऐसे ही एक और फ्लावर है, ठीक, इसके भी सेवन पेटल्स है. ठीक, फिर एक और फ्लावर है, ऐसे फाइव फ्लावर्स हैं. कितने फ्लावर्स हैं?
फाइव, मतलब फाइव फ्लावर्स हैं और हर फ्लावर के सेवन पेटल्स हैं, मतलब सेवन कितनी बार है, फाइव टाइम्स है, है ना। एक वन हो गया, टू हो गया, एक और ऐसे फ्लावर हम मान लेते हैं वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स एंड सेवन, इसके भी सेवन पेटल्स हो गए, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स एंड सेवन, इसके भी सेवन हो गए। और कितने फ्लावर्स हुए, ये तो फोर ही हुए, वन मोर, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स एंड सेवन। तो ऐसे फाइव फ्लावर्स हैं, वन टू थ्री फोर फाइव, हर फ्लावर के सेवन सेवन पेटल्स है, देखिए वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन, मतलब कितनी बार सेवन है, वन टू थ्री फोर फाइव, फाइव टाइम्स सेवन रिपीट हो रहा है, कितनी बार, फाइव टाइम्स सेवन, फाइव सेवन्स, ठीक है। ये क्वेश्चन समझ में आ गया कि फाइव टाइम्स सेवन है, फाइव सेवन्स है, ठीक। तो अब हम इसका स्टेटमेंट लिखेंगे, लेट्स राइट द स्टेटमेंट आफ्टर राइटिंग द क्वेश्चन। क्वेश्चन टू है ये, देयर आर फाइव फ्लावर्स, ठीक है, फाइव फ्लावर्स हैं, ईच फ्लावर हैज सेवन पेटल्स। अभी मैंने आपको ड्रॉ करके दिखाया था, हर फ्लावर के सेवन पेटल्स हैं, हाउ मेनी पेटल्स आर देयर, हाउ मेनी पेटल्स आर देयर, आपको टोटल नंबर ऑफ पेटल्स बता रहे हैं। तो हाउ विल यू राइट द स्टेटमेंट, अब स्टेटमेंट कैसे लिखोगे, पहले तो नंबर ऑफ फ्लावर्स, सॉल्यूशन में आप लिखोगे नंबर ऑफ फ्लावर्स, कितने हैं, फाइव पेटल्स इन ईच फ्लावर, ठीक है, पीई पेटल्स इन ईच फ्लावर, आप नंबर ऑफ पेटल्स इन ईच फ्लावर भी बोल सकती हो, पेटल्स इन ईच फ्लावर भी बोल सकती हो, सो टोटल नंबर ऑफ फ्लावर्स फाइव, पेटल्स इन ईच फ्लावर सेवन, ठीक है, तो टोटल नंबर ऑफ पेटल्स, टोटल नंबर ऑफ पेटल्स, ठीक है, टोटल फ्लावर्स हमारे फाइव हैं और हर फ्लावर में सेवन पेटल्स हैं, तो नंबर ऑफ फ्लावर्स फाइव, पेटल्स इन ईच फ्लावर सेवन, टोटल नंबर ऑफ पेटल्स, मतलब फाइव टाइम्स सेवन, फाइव बार सेवन रिपीट हो रहा है, सेवन इज रिपीटेड फाइव टाइम्स, फाइव सेवन्स आर, फाइव सेवन्स आर थर्टी फाइव, मतलब फाइव टाइम्स, जब आप सेवन करोगे ऐड करोगे, फाइव टाइम्स सेवन को ऐड करोगे, सेवन प्लस सेवन प्लस सेवन प्लस सेवन प्लस सेवन एंड प्लस सेवन, फाइव टाइम्स जब आप सेवन सेवन प्लस करोगे तो यू विल गेट थर्टी फाइव, मतलब फाइव टाइम्स सेवन इज थर्टी फाइव, तो टोटल पेटल्स कितने हैं, थर्टी फाइव पेटल्स। अब आंसर लिखोगे, ये होते हैं स्टेटमेंट्स, ये आपको लिखने की प्रैक्टिस करनी है, क्वेश्चन समझ में आ जाता है, आप आंसर भी लिख लेते हो, बट जब ये स्टेटमेंट की बारी आती है तो थोड़ा सा आपको प्रॉब्लम होती है, इसीलिए मैंने आपको बार बार बोला है कि इसकी प्रैक्टिस करनी है। अगर आप नंबर ऑफ फ्लावर्स नहीं लिख सकते तो सिर्फ टोटल फ्लावर्स लिख दो, या सिर्फ फ्लावर्स लिख दो तो फाइन, पेटल्स इन ईच फ्लावर, ये तो इसी में से देख सकते हो, है ना, पेटल्स, ईच फ्लावर हैज
इक्वल टू 7 पेटल्स. डायरेक्टली क्वेश्चन में इसे भी लिख सकते हैं. फ्लावर्स 5 लिखिए. ईच फ्लावर हैज इक्वल टू 7 पेटल्स, ऐसे भी लिख सकते हैं. बट अगर आप ऐसे लिखोगे तो ज्यादा क्लियर होगा कि टोटल नंबर ऑफ फ्लावर्स या नंबर ऑफ फ्लावर्स, देन पेटल्स इन ईच फ्लावर्स, और फिर कितनी बार रिपीट हो रहा है, 5 times 7. तो ये हमने किया सेकेंड क्वेश्चन. आई होप ये भी आपको समझ में आ गया है कि इसमें भी 7 को 5 टाइम्स रिपीट करना था. ठीक है, चलिए अब इसके बाद हम करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, विच इज क्वेश्चन नंबर 3. क्वेश्चन नंबर 3. देयर आर 4 बाइसिकल्स. ईच बाइसिकल हैज 2 व्हील्स. हाउ मेनी व्हील्स डू दे हैव? बाइसिकल्स कितने हैं? 4 हैं. बाइसिकल में कितने व्हील्स होते हैं? एक बाइसिकल में कितने व्हील होते हैं? 2. तो 4 बाइसिकल्स में टोटल कितने व्हील्स होंगे? ठीक है, मतलब बाइसिकल्स कितने हैं? 4 हैं. 1, 2, 3, 4 बाइसिकल्स हैं. सब में 2 व्हील्स होगा, है ना? यानी 2 कितनी बार है? 1, 2, 3, 4 कितनी बार है? 4 बार 2 रिपीट हो रहा है. ठीक है, 4 times 2. 4 times 2 कितना होता है ये आपको फिर अब फाइंड आउट करना है बस. पर इसके लिए आपको स्टेटमेंट तो लेकिन लिखना होगा. चलिए लिखिए. देयर आर 4 bicycles each has 2 wheels. How many wheels do they have? How many wheels do they have? How many wheels do they have? Total kitni wheels hain? There are 4 bicycles. Each bicycle has 2 wheels. How many wheels do they have? Total unki kitne व्हील्स है ये हमें बताना है. चलिए करें सॉल्यूशन. नंबर ऑफ बाइसिकल्स, नंबर ऑफ बाइसिकल्स कितने बाइसिकल्स हैं टोटल? 4. व्हील्स इन ईच बाइसिकल, हर बाइसिकल में कितने व्हील्स हैं? 2. ओके, व्हील्स इन ईच बाइसिकल 2. पता क्या करना है? हाउ मेनी व्हील्स डू दे हैव? तो टोटल नंबर ऑफ व्हील्स या टोटल व्हील्स भी लिख सकते हैं. तो 4 times 2 है ना, 4 बाइसिकल है, सब में 2 है, तो 4 times 4 = 2. एक बाइसिकल में 2, सेकंड वाले में भी 2, थर्ड में भी 2,
एंड फोर्थ में भी टू, तो फोर टाइम्स टू इज फोर, टू इज एट, इट मीन्स टोटल बाइसिकल व्हील कितने हैं? आंसर में आप लिखेंगे एट व्हील्स. ओके, योर आंसर विल बी एट व्हील्स. ये हो गया थर्ड क्वेश्चन. लेट्स डू द फोर्थ वन. अब फोर्थ वाला करते हैं. फोर्थ में क्या है? देयर आर सिक्स कार्स. हाउ मेनी कार्स? सिक्स. देयर आर सिक्स कार्स. ईच कार हैज फोर व्हील्स. हर कार में फोर व्हील्स हैं. हाउ मेनी व्हील्स आर देयर ऑल टूगेदर? तो पूरे मिलाकर टोटल कितने व्हील्स हुए? ठीक है, कार कितनी है? सिक्स. वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स. सब में कितना है? फोर फोर व्हील्स हैं. वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स. हर कार में फोर फोर व्हील्स हैं. मतलब कितनी बार फोर है? वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स. सिक्स कार्स हैं. हर कार में फोर व्हील है. मतलब फोर कितनी बार रिपीट हो रहा है? सिक्स बार. सिक्स टाइम्स फोर, सिक्स फोर्स. ठीक है, सिक्स टाइम्स फोर, छह बार आपको फोर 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 ऐड करना है. ठीक है, फोर प्लस फोर प्लस फोर प्लस फोर प्लस फोर प्लस फोर, मतलब सिक्स टाइम्स आप फोर ऐड करोगे तो कितना आएगा? तो चलिए इसको भी कर लेते हैं. फर्स्ट वी हैव टू राइट द क्वेश्चन. फोर्थ क्वेश्चन है ये. देयर आर सिक्स कार्स, ईच कार हैज फोर व्हील्स. क्वेश्चन इज हाउ मेनी व्हील्स आर देयर ऑल टूगेदर? हाउ मेनी व्हील्स आर देयर ऑल टुगेदर? ठीक है, तो इसका अब हम करेंगे सॉल्यूशन. लेट्स डू द सॉल्यूशन. पहले तो नंबर ऑफ कार्स. टोटल कितनी कार है? सिक्स. नंबर ऑफ कार्स सिक्स. व्हील्स इन ईच कार. व्हील्स इन ईच कार. हर कार में कितनी व्हील्स है? फोर. तो क्वेश्चन है कि टोटल नंबर ऑफ व्हील्स. टोटल नंबर ऑफ व्हील्स मतलब कितनी बार फोर? सिक्स टाइम्स फोर. हर कार में क्योंकि फोर फोर है तो सिक्स टाइम्स फोर, सिक्स फोर्स. सिक्स फोर्स आर 24. मतलब टोटल कितने व्हील्स हुए? 24 व्हील्स हुए. आंसर में आप लिखोगे 24 व्हील्स. टोटल नंबर ऑफ व्हील्स कितने हैं? 24 व्हील्स. तो ये आपका हो गया क्वेश्चन नंबर फोर. नाउ वन मोर क्वेश्चन इज लेफ्ट. लेट्स डू दैट ऑल्सो. इसको इरेज कर देते हैं.
there are five bunches of flowers. There are five bunches of flowers. Each bunch has six flowers. Five bunch है flower के, हर bunch में six flowers हैं. मतलब जैसे bunch मतलब गुच्छा है, bouquet है. कितने bunches हैं? Five. जैसे ये एक bunch हो गया, ये एक और bunch हो गया, एक और bunch हो गया. मतलब इसमें जो फूल है, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, मतलब इस तरह से एक बंच है. एक बंच में सिक्स फ्लावर्स हैं और ऐसे फाइव बंचेस हैं. हर बंच में सिक्स फ्लावर्स हैं. मतलब इसमें सिक्स, इसमें भी सिक्स, इसमें भी सिक्स, इसमें भी सिक्स और इसमें भी सिक्स. मतलब कितनी बार सिक्स? फाइव टाइम्स. वन टू थ्री फोर फाइव. फाइव टाइम्स सिक्स को आपको प्लस करना है. सिक्स को आप कितनी बार प्लस करोगे? फाइव टाइम. सिक्स प्लस सिक्स प्लस सिक्स प्लस सिक्स प्लस सिक्स, मतलब फाइव सिक्स. फाइव सिक्स आर. तो पहले क्वेश्चन हम देख लेते हैं क्या है, लिख लेते हैं. क्वेश्चन नंबर है फाइव. देयर आर फाइव बंचेस ऑफ फ्लावर्स, ईच बंच has six flowers. How many flowers are there? Question clear हो गया आपको? चलिए अब इसका solution करते हैं. पहले लिखेंगे number of bunches. कितने बंचेस हैं? फाइव फ्लावर्स इन ईच बंच. हर बंच में कितने फूल हैं? फ्लावर्स इन ईच बंच. हर बंच में कितने फूल हैं? सिक्स. मतलब सिक्स कितनी बार रिपीट हो रहा है? फाइव टाइम्स. सो टोटल नंबर ऑफ फ्लावर्स फाइव टाइम्स सिक्स. सिक्स कितनी बार रिपीट हो रहा है? फाइव टाइम्स. ठीक है, फाइव टाइम्स सिक्स इज रिपीटेड. ठीक, नंबर ऑफ बंचेस कितने हैं? फाइव. फ्लावर्स इन ईच बंच. हर बंच में कितने फूल हैं? सिक्स. मतलब सिक्स कितनी बार रिपीट है? फाइव टाइम्स. हर बंच में फाइव फाइव है. हर बंच में सिक्स सिक्स है. वन टू थ्री फोर फाइव बंच है. हर बंच में सिक्स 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 एंड सिक्स. सो फाइव सिक्स. फाइव सिक्स आर थर्टी. फाइव सिक्स आर थर्टी. सो आंसर इज थर्टी फ्लावर्स. टोटल नंबर ऑफ फ्लावर्स कितने हैं? टोटल नंबर ऑफ फ्लावर्स कितने हैं? थर्टी. कैसे थर्टी है? क्योंकि फाइव जो सिक्स जो है वो फाइव टाइम्स रिपीट हो रहा है. टोटल देयर आर फाइव बंच है. बंच गुच्छा है. फाइव बंचेस ऑफ फ्लावर्स. ईच बंच हैज सिक्स सिक्स फ्लावर्स इन इट. हर बंच में सिक्स सिक्स फ्लावर्स हैं. तो हम पहले लिखेंगे नंबर ऑफ बंच हमारे फाइव है. देन फ्लावर्स इन ईच बंच. हर बंच में सिक्स फ्लावर्स हैं. मतलब सिक्स जो है वो फाइव टाइम्स रिपीट हो रहा है. फाइव टाइम्स सिक्स. फाइव टाइम्स सिक्स इज थर्टी. फाइव सिक्स आर थर्टी. इट मीन्स टोटल नंबर ऑफ फ्लावर्स कितने हैं? सिक्सटी. ठीक है, सॉरी थर्टी. टोटल नंबर ऑफ फ्लावर्स कितने हैं? थर्टी. थर्टी प्लस फाइव सिक्स आर थर्टी. सो टोटल थर्टी फ्लावर्स.
सो विद दिस वी कम टू द एंड ऑफ योर स्टेटमेंट सम्स. ये हमने पांच क्वेश्चंस थे जो हमने कंप्लीट कर लिए और आपका ये मल्टीप्लिकेशन स्टोरीज यहीं पे ओवर हो गया. तो अब हम नई एक्सरसाइज के साथ मिलेंगे नए वीडियो में. आज के वीडियो में इतना ही करते हैं. कीप प्रैक्टिस दिस एंड इफ यू हैव एनी क्वेरी, इफ यू हैव एनी डाउट, यू कैन क्लियर इट. ओके, थैंक यू.